दोस्तों, मछली वाला मछली को साफ कर रहा होता है, तभी मछली के पेट से करोड़ों के हीरे निकलते हैं। तब ये आदमी कहता है, ये तो बहुत कीमती हीरे लग रहे हैं, इन्हें छुपा लेता हूँ कहीं मालिक ना आ जाए। तभी वह दुकान का मालिक आ जाता है और कहता है, काम कैसा चल रहा है। फिर ये मालिक को देखकर हीरे को छुपा लेता है। तब ये मालिक कहता है, क्या छुपा रहे हो, हाथ दिखाओ। फिर ये आदमी कहता है, कुछ भी नहीं मालिक। फिर हीरे को कड़ाही में गिराकर हाथ को दिखाता है। फिर ये मालिक चला जाता है और इधर दोनों लड़के मालिक से कहते हैं, वो नया लड़का मॉल में हेरा फेरी कर रहा है। फिर ये मालिक कहता है, इस बार उसने कुछ गड़बड़ की तो काम से निकल दूंगा। फिर वहां ये आदमी आ जाता है, तुमने मेरे खिलाफ मालिक को भड़काया है। तब ये दोनों लड़के कहते हैं, हम उन्हें सिर्फ सच्चाई बताई है। तभी वहां मालिक आ जाता है और कहता है, तुम सब झगड़ क्यों रहे हो। फिर ये आदमी कहता है, भाड़ में जाए, ऐसा मालिक हो, मुझ पर शक करता है। फिर ये हीरे को दिखाकर कहता है, मैं तुमसे भी बड़ा दुकान खोलूंगा। अब इस आदमी के साथ कुछ ऐसा होता है, आपके होश भी उड़ जाएंगे। लेकिन उससे पहले राम का नाम लेके वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। दरअसल वो हीरे नकली थे।